हे व्हाट्सएप एवरीवन, मेरा नाम है इस्माइल सिद्दीकी। आप देख रहे हैं मिस्टेक। तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं गैलेक्सी M30 जो कि सैमसंग की तरफ से आता है। इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आते हैं इन्फिनिटी यू डिस्प्ले और फुल HD प्लस डिस्प्ले है। कैमरा ट्रिपल रिल कैमरा मिल जाता है। बैटरी 5000 mAh की बैटरी है। प्राइस की बात कर लें तो 16000 की MRP दिखा रहा है, मगर ये 15000 में मिल रहा है आपको। इसकी स्टोरेज की बात करें तो 512 GB तक का स्टोरेज आप एक्सपैंड कर ले सकते हैं आराम से। और कैमरे की बात कर रहे हैं तो कैमरा 13 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल रियर कैमरा है, अल्ट्रा वाइड कैमरा है। और बस कुछ यही थी इसकी क्विक स्पेसिफिकेशंस। अब हम अंदर और बात कर लेते हैं वीडियो। अब इसमें बॉक्स कंपोनेंट्स में आपको मिल जाते हैं एक फास्ट चार्जर। केबल की बात करें तो USB टाइप C मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। USB टाइप C तो डायरेक्ट USB बहुत अच्छा केबल है। ख़राब नहीं होता। USB टाइप C रेगुलर माइक्रो USB जो केबल होता है वो बहुत जल्दी ख़राब होता है। USB टाइप C बहुत अच्छी बात है कि 15000 के बजट में USB टाइप C हमें मिल रहा है। अब इसमें आपको कुछ मैनुअल्स मिल जाते हैं, वारंटी कार्ड्स मिल जाते हैं, जो कि कोई पढ़ता नहीं है, वेस्ट है। हम इसे साइड में रख देते हैं। अब आते हैं हमें बॉक्स में और एक सिम इजेक्टर टूल भी मिल जाती है, जो कि लाजमी है मिलना। अब आते हैं हम अपने डिवाइस के ऊपर। जैसे हम इसे अनवैप करते हैं तो बहुत अच्छा लुक आता है, मतलब हैंड में बहुत अच्छा प्रीमियम फील है ये। मैं ख़ुद इसे यूज़ कर रहा हूँ। अब इसके फ़ोन की स्पेसिफिकेशन बात करें तो आपको सैमसंग की ब्रांडिंग मिल जाती है। फ्रंट कैमरा है, 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। डिस्प्ले की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त डिस्प्ले है, मतलब सैमसंग के डिस्प्ले बहुत अच्छे होते हैं और सैमसंग डिस्प्ले में ही माहिर है। कैमरे की बात करें तो इसमें आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा फ्रंट कैमरा है। साइड में वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाते हैं और पावर ऑन ऑफ बटन भी मिल जाता है। नीचे आपको USB टाइप C का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। प्राइमरी माइक और हेडफोन जैक और स्पीकर मिल जाता है। ऊपर आपके एक IR ब्लास्टर भी मिल जाता है। पीछे 3 रेयर कैमरे हैं LED फ्लैश के साथ। अब इसमें सिम चेक कर लेते हैं, मतलब कितने सिम डाल सकते हैं। तो बेसिकली आप इसके अंदर 2 डुअल सिम प्लस एक माइक्रो SD के कार्ड डाल सकते हैं। ये हाइब्रिड स्लॉट नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। Redmi Note 7 Pro में आपको हाइब्रिड स्लॉट मिलता है, या तो मेमोरी कार्ड डालो या तो 2 सिम यूज़ करो, ऐसा मसला है। अब हम जल्दी से इसकी फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक को चेक कर लेते हैं। मैं जल्दी से पासवर्ड वही सेट करके फिंगरप्रिंट वही सब सेट कर लेता हूँ। पासवर्ड रखेंगे हम 0000। इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ओके, मतलब आपको बार बार ओके दबाना नहीं पड़ेगा पासवर्ड टाइम। अगर आप 4 बार एक साथ 0 आपका पासवर्ड सही है तो खुद ब खुद आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और आपको फिंगरप्रिंट सेट करने के वास्ते अपनी फिंगरप्रिंट स्वाइप करना होगा। मैं दबा रहा था जो गलत था, आपको स्वाइप करना होगा। तो एक ही स्वाइप में पूरी फिंगरप्रिंट सेंसर आप पूरा एनरोल हो गया है। बहुत ही अच्छी बात है। तो जल्दी से हम फिंगरप्रिंट सेंसर भी टेस्ट कर लेते हैं। ये फ़ोन अनलॉक कर लिया है मैंने। ये फ़ोन लॉक करिए और मैं उंगली दबाया, मतलब मुझे उतना ख़ास नहीं लगा, मतलब बहुत तेज़ है, उतना भी तेज़ नहीं है। मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक उतना ज़्यादा तेज़ नहीं है। अब सिंगल टाइप में खुल जाता है, बाहर हो तो कुछ ऐसा हो रहा है कि 2 बार टाइप करना पड़ा है। एक बार नहीं खुल रहा तो जस्ट लाइक दिस, मतलब थोड़ा डिले है, उतना ज़्यादा भी डिले नहीं, उतना फास्ट मुझे नहीं दिखा है, मेरा ओपिनियन है। अब हम जल्दी से इसका फेस अनलॉक भी टेस्ट कर लेते हैं। इसमें फेस अनलॉक में एक चीज़ अच्छी दिखी है, अगर आप स्पेक्स पहने हैं तो इसमें आ जाता है। अगर आप स्पेक्स पहने में ये नहीं है तो मैंने स्पेक्स का भी चेक कर लिया हूँ। तो पहले आप 70% तक आपको डालना पड़ता है, उसके बाद फिर स्पेक्स उतार कर फिर आपको फिर से एक बार एनरोल करना पड़ता है। तो फेस अनलॉक मुझे काफ़ी अच्छा दिखा। और फेस अनलॉक में एक चीज़ अच्छी है, कैमरे के पास आपको ये ये बहुत अच्छा दिखा मुझे। इसे क्या कहते हैं कि बहुत अच्छा है ये। तो फेस अनलॉक भी तेज़ है, ये मैं नहीं देख रहा हूँ, ये बूम एक्चुअल में फेस अनलॉक तेज़ है, उतना ज़्यादा तेज़ नहीं है मगर तेज़ है। फिंगरप्रिंट सेंसर के मुताबिक मुझे ये तेज़ दिखा है। तो कैमरा सैम्पल्स की बात कर रहे हैं तो डिटेल्स मुझे उतने ज़्यादा नहीं दिखे, मतलब नॉर्मल कैमरा है, डिटेल्स अच्छी है, उतनी ज़्यादा नहीं, मगर कैमरा क्वालिटी मौत है, एकदम
ज़बरदस्त है। आप बैकग्राउंड को ज़्यादा एक्सपोज नहीं करा, आसमान को जैसे आप देख सकते आसमान एक्सपोज नहीं करा। मैं आपको आगे आपको दे दूंगा, आपको सैम्पल्स आप चेक कर लेना। तो बस इतना ही था इस वीडियो के लिए। अगर पसंद है तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं आते रहूँगा आपको मैं आपको मिलूँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। सो वीडियो को एंड तक देखिए, आगे कैमरा सैम्पल्स आने वाले हैं। सो बाय।